Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. Because, you know, he's actually... I'm very nervous bhi hun because he talks very well. So, let's see. Iman. Hello. Hi, Minal. How are you? Can you hear me properly? Yes, I can hear you. How are you? I'm very well. How are you doing? Thank you so much for having me at your Quarantine with Minal show. I hope you're enjoying, Hana. It just started. I have a very strong feeling we will have a good time with the audience also. Okay. So, how do you feel about this whole situation right now, and everybody's taking a part yahan par, every celebrity jo bhi kar sakta hai apni routine share kar rahe hain, trying to, you know, keep all the people entertained. So what are you doing these days to, you know, for myself or for the community? For your fans, of course, for both of you. I think sabse pehle to ye ek nayi cheez aayi hai, insta pe live jana. I had very rarely gone live in the past, like, and I think this is the seventh session. Wow, seventh session in the last 8-9 days. So I think jab bhi isna ki aapko opportunity milti hai ki aap kisi public platform pe koi baat kar sako, to wo aisi baat honi chahiye jo ki aapki audience ke liye service ho, aur usse wo koi inspiration ya koi idea ghar leke ja sakte ho jo ki unki life ke liye behtri la sakta ho. So I think Insta pe live jana would be ek cheez jo ke ek nayi development hai mere liye. Aur uske alawa, as hum sab ghar mein lockdown hai, so to keep on working on myself, apne upar kaam karte rehna, apni weaknesses, apni khamiyon ko dekhte rehna, apne goals aur visions ko bar bar redefine karke dekhte rehna ki kahan jana chahte ho, where do you want to go, where do you see yourself in the next 1 year, because is waqt to hum itne dark times mein hain ki even after 1 month you have to see ki aap kidhar ho gaye after 1 month or 2 months. Exactly, ye baat hai. Aur mera actually ek sawal aapse yahi tha ki is this the time jahan aap sabse zyada dark, abhi, you know, in this darkest time, are you feeling very alone these days, like bahar sab kuch band hai, kaam mein because, you know, we are actors, hum log ko itni aadat hoti hai kaam karne ki, logon se milne ki, aur hamari routines thodi si alag hoti hain. So how are you feeling these days, like, you know, aapko kya lagta hai, aap akele ho gaye ya or you needed this? I think in a way we have gone back in time jab hamari zindagi itni masroof nahi hui thi aur hamare paas kisi aur cheez ka time nahi tha, tab hamare paas yahi time hua karta tha. Aur रियलिटी चेक मिला हम सबको, और इतनी एक तरह से अनसर्टिनिटी, एक तरह से घबराहट है हर जगह, फियर है, स्ट्रेस है, एंजाइटी है. सो इसके अंदर आप, इस माहौल के अंदर आप क्या कर सकते हो, आप सिर्फ अपने इमोशंस को कंट्रोल कर सकते हो और उम्मीद कर सकते हो कि चीजें बेहतर होंगी. और इन द मीन टाइम सोशल डिस्टेंसिंग जो कि प्रोटोकॉल हमें एक दिया गया है, एक प्रोसीजर दिया गया है, उसको बहुत स्ट्रिक्टली फॉलो करना चाहिए, क्योंकि ये जो भी वबा है ये सिर्फ सोशल डिस्टेंसिंग से ही स्लो हो सकती है. इसको अभी ना तो हमारे पास वैक्सीन है कोई इसकी, ना तो हमारे पास कोई इसका हल है. सो द ओनली थिंग दैट कैन स्लो डाउन इज सोशल डिस्टेंसिंग एंड स्टेइंग एट होम. एंड आई होप एवरीबॉडी इज डूइंग दैट, बिकॉज़ हम तो कर रहे हैं कोशिश थोड़ी थोड़ी, लेकिन बट आई होप कि सब कर रहे हो. सो आई एम गोना स्टार्ट माय क्वेश्चंस, ठीक है? मैंने आपके लिए बहुत अच्छे अच्छे से सवाल निकाले हैं, कुछ उसमें फनी क्वेश्चंस भी हैं, कुछ आपसे रिलेटेड हैं, और आपको उसके बड़े अच्छे अच्छे से मुझे जवाब देने हैं, ठीक है? सो लेट्स स्टार्ट विद क्वेश्चन नंबर 1. यू स्टार्टेड फ्रॉम बीइंग अ मॉडल देन एन एक्टर, टेल अस अ बिट अबाउट, यू नो, उसकी ट्रांजिशन क्या थी? ओके, ट्रांजिशन ये थी कि 18 साल पहले आई स्टार्टेड माय मॉडलिंग करियर, और उस वक्त मैं, आई वाज स्टडिंग, व्हेन आई कंप्लीटेड माय ग्रेजुएशन आई वाज आल्सो वर्किंग कॉर्पोरेट स्ट्रक्चर. सो ऑल दिस टाइम मॉडलिंग जो थी फ्रंट लाइन या प्रायोरिटी पे नहीं थी, आई वाजंट डूइंग इट फुल टाइम.
यानी मेरी पहली प्रायोरिटी कुछ और था और सेकंड प्रायोरिटी पे शायद मॉडलिंग थी एंड आई वाज नॉट वेरी पैशनेट अबाउट इट आल्सो. मैं उसको फुल टाइम करियर आप कह सकते हो कि शायद मुझ में हिम्मत भी नहीं थी, वो करेज भी नहीं थी कि मैं उसको फुल टाइम करियर उस वक्त लेता. 2012 में जब नौ दस साल हो गए थे मॉडलिंग के सिलसिले को, कॉर्पोरेट स्ट्रक्चर से भी रिजाइन कर चुका था, तो वहां से एक मैंने कमर्शियल किया आसिम रजा के साथ और एक इंस्पिरेशन और एक आइडिया आया कि व्हाई नॉट एक्टिंग. एक्टिंग एक ऐसी चीज है कि इस तरफ अगर इफ आई अप्लाई माय फोकस, इफ आई अप्लाई माय हार्ड वर्क, डेडिकेशन, तो देयर इज समथिंग दैट आई कैन डू. और हमेशा से एक परफॉर्मर बनना चाहता था, यानी हमेशा से एक क्रिकेटर या फुटबॉलर बनना चाहता था, लेकिन अब मैं देखता हूँ कि बहुत सिमिलैरिटीज हैं एक एक्टर और एक स्पोर्ट्समैन में, बहुत सिमिलैरिटीज हैं. सो आई एम ग्लैड कि मैंने ये डिसीजन लिया. और व्हाट आई लव अबाउट एक्टिंग इज कि इट्स ऑल अबाउट योर इमेजिनेशन एंड योर पर्सनल ग्रोथ. आपकी जो भी सलाहियत या आपके जो भी टैलेंट्स हैं वो आपकी पर्सनैलिटी में है. जिस तरह आप बात करते हो, जिस तरह आप अपने आप को कैरी करते हो, जिस तरह आप जो भी आप काम करते हो वो आपके क्राफ्ट को और एनहांस या निखारता है. सो मैंने बहुत ही कॉम्प्रेस करके आपको ये बताया है मॉडल से एक्टर की ट्रांजिशन, ट्रांसफॉर्मेशन और ट्रांजिशन का, बहुत कॉम्प्रेस करके. बहुत ही मुश्किल सा सवाल था और इसका जवाब भी आपने दिया, लेकिन इट्स नॉट इजी. मतलब काफी सारी चीजें हैं. आई थिंक कि एज एन एक्टर अगर मैं भी कभी कोई शूट करती हूँ तो इट्स डिफिकल्ट फॉर मी वहाँ पर. मतलब यू नो हाउ मॉडल्स डू इज डिफरेंट और एक्टर्स, मेरे अंदर शायद इतना ज्यादा कॉन्फिडेंस नहीं होता. थोड़ा आपको सेल्फ कॉन्फिडेंस बिल्ड करने की बहुत जरूरत होती है इस चीज में, व्हाट आई फील. सो माय नेक्स्ट क्वेश्चन. लेकिन मिनाल, बिफोर वी गो अहेड, एक्टिंग के अंदर सेल्फ कॉन्फिडेंस जितना आपको एक्सपोज होता है और किसी चीज में नहीं होता मेरे ख्याल में. वो किसी चीज में नहीं होता, बट यू नो इट्स अ डिफरेंट जॉब. मॉडलिंग इज अ डिफरेंट जॉब एंड एक्टिंग इज अ डिफरेंट जॉब. व्हेन यू आर एन एक्टर एंड डूइंग एक्टिंग और आपको उसमें मॉडलिंग करनी पड़ी, तो इट्स डिफिकल्ट फॉर एन एक्टर एज वेल. सो इट्स बेसिकली डिफिकल्ट फॉर बोथ ऑफ देम. कोई भी नया काम करना आसान नहीं होता, आई थिंक. यानी आप कोई नया स्किल अगर आप करना चाहते हैं, उसको उस पर कमांड लेना चाहते हैं, तो पहले 5-6 बार तो आपको बिल्कुल, जिस तरह जब ये लॉकडाउन हुआ तो पहले 5-6 दिन तो हम सबके लिए बहुत मुश्किल था, लेकिन उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता आदत होगी हमें. सो कोई भी नया काम, वो कहते हैं ना कि कोई भी नॉवल्टी जब आती है तो उसको एक्सेप्ट करने में थोड़ा टाइम लगता है. सो ये ठीक कह रही है. हर चीज के स्किल सेट्स डिफरेंट होते हैं, हर चीज के जो रूल्स एंड रेगुलेशंस होती हैं वो डिफरेंट होते हैं. ठीक है. एंड माय नेक्स्ट क्वेश्चन टू यू इज, हाउ इंपॉर्टेंट इज अ बॉडी लैंग्वेज फॉर यू एज एन एक्टर? एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट. बहुत से एक्टर्स होते हैं जो नहीं भी इस चीज को इतना फोकस नहीं करते, तो वो दिखना भी शुरू हो जाता है आफ्टर थोड़ी सी टाइम के बाद. बट जो फेमस एक्टर्स हैं, दे ऑल यू नो डू डिफरेंटली. अगर हम, मैं एक्टिंग पे बाद में आता हूँ, लेकिन मैं बॉडी लैंग्वेज पे थोड़ी पहले बात कर लेता हूँ. नॉन वर्बल कम्युनिकेशन इसको कहते हैं, बॉडी लैंग्वेज को. सो नॉन वर्बली हम बहुत सी चीजें अपने बिहेवियर से अगले इंसान को बहुत सी चीजें पोर्ट्रे कर रहे होते हैं. और नॉट जस्ट इन एक्टिंग, इफ यू गो इन टू अ रूम एंड यू ऑब्जर्व पीपल, सो यू कैन टेल अ लॉट अबाउट द पर्सन हाउ ही और शी इज कैरिंग देमसेल्व्स. कॉन्फिडेंस इज ऑल अबाउट हाउ यू कैरी योर सेल्फ विदाउट देम स्पीकिंग लाउड या विदाउट देम इंटरेक्टिंग विद समथिंग. आप बहुत सी चीजें उनके बारे में एनालाइज कर लेते हो विद द वे दे आर कैरिंग देमसेल्व्स. एक्टिंग में बहुत सी चीजें होती हैं जब हम डायलॉग्स नहीं डिलीवर कर रहे होते, एक कैरेक्टर कैसे अपने आप को कैरी करता है, बहुत सी चीजें नॉन वर्बल कम्युनिकेशन से हम कम्युनिकेट करते हैं. सो आई थिंक नॉन वर्बल कम्युनिकेशन इज वन ऑफ द मोस्ट इंपॉर्टेंट स्किल्स फॉर एन एक्टर. हाँ, अब मैं आपसे एक फनी सा सवाल करने वाली हूँ, ठीक है? उसका जवाब भी आपने मुझे थोड़ा सा फनी देना है, ठीक है? मैं ढूंढ रही हूँ. आई विल टेक फ्यू नेम्स और आपके दिमाग में जो भी आता है आपने सबसे पहला वर्ड बताना है, ठीक है? नो चीटिंग, कुछ नहीं, दूसरा बस पहला. फर्स्ट सबा कमर. फर्स्ट फिर से प्लीज. सबा कमर. वेरी गुड एक्ट्रेस. ताहिर शाह, यू नो हिम, आई टू आई. हाँ जी, शॉक वैल्यू.
ठीक है, और जेलन, अ लॉट ऑफ हार्ड वर्क, एंड आबिस रजा. ये फनी नहीं था, वेरी लेकिन गुड थोड़ा सा डायरेक्टर. मैं सोचा कि मैं कुछ फनी भी ऐड कर सकती हूँ इसमें बीच में, लेकिन मुझे कुछ याद नहीं आ रहा इस वेरी गुड एंड अ वेरी जॉली डायरेक्टर. पर. अच्छा, आप ना मुझे ये बताएं कि हम सबको पता है कि यू आर वेरी मच इनटू म्यूजिक, आप बहुत ज्यादा म्यूजिक सुनते हैं, पसंद करते हैं, तो आजकल आपका फेवरेट सॉन्ग कौन सा है?